चेतक उसका बख्तर कट जाता था, जिसको भाला घुस जाता था गुब्बारों सा फट जाता था। वो नीले घोड़े पर सवार तूफान दिखाई देता था, और जिस ओर निकल जाता चेतक शमशान दिखाई देता था। जिस ओर निकल जाता चेतक शमशान दिखाई देता था। उस नीले घोड़े का कौतुक देखो, अपनी आंखें खोलो, राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। भैरव बन गई त्रिशूल और दो धारी चामुंडा बन बैठी, फिर रक्त बीज बन गए मुगल बर्छी चामुंडा बन बैठी। बैरी को तक्षक दे प्रताप ठुंकार बन गया था चेतक, थी सूखी घास मुगल सेना अंगार बन गया था चेतक। कि मुगलों की अभिमानी घुल की पल में पुकार हो जाती थी, जब तक वो अल्लाह कहते तलवार पार हो जाती थी। कि मुगलों के अभिमानी घुल की पल में पुकार हो जाती थी, जब तक वो अल्लाह कहते तलवार पार हो जाती थी। बैरी के सर पर था चेतक, हाथी के ऊपर था चेतक। चेतक आंखों के आगे था चेतक, छाती के भीतर था चेतक, थल में चेतक, जल में चेतक, छल में चेतक, बल में चेतक। लोहों की नदियाँ बहती थी, नदिया के कलकल में चेतक, पानी की लहरों पर चेतक दौड़ रहा चेतक, चलता अंगारों में वानी पर चेतक दौड़ रहा चेतक, घुस गया विचारों में। अरे राणा पर होता वार अगर, अरे राणा पर होता वार अगर, तो तुरंत झुकाई देता था अपना चेतक। यदि वहाँ डूब जाता तो चेतक तो वहाँ दिखाई देता था। मेवाड़ विजय के रास्ते में खुद का तन रोड़ा बना दिया चेतक, योद्धा बन गया और मुगलों को घोड़ा बना दिया। चेतक योद्धा बन गया और मुगलों को घोड़ा बना दिया। चेतक कहता रणचंडी से आओ, चेतक कहता रणचंडी से आओ, अपना खप्पर धो लो, राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। थी बाघ मुक्त नीली आंखें, पैर उठाता था राणा के एक इशारे पर चेतक फौरन मुड़ जाता था। बैरी सेना के सागर में चेतक तैराकी करता था, जाते जाते मुड़ जाता, बेहद चालाकी करता था। जिसकी छाती पर चेतक की तगड़ी टापे पड़ जाती थी, उनके सीने में भाले सी दोनों टांगे गड़ जाती थी। था तभी अचानक मान सिंह हाथी और सवार नजर आया, राणा के संग चेतक भी आंखों में खून उतर आया। राणा कोई कौतुक करते इससे पहले वह घूम गया अपनी टांगों को प्रबलवार हाथी का मस्तक चूम गया। आघात आंसू का भारी था, सहकर हाथी लड़खड़ा उठा। इतने में राणा का भालक विद्युत जैसा गड़गड़ा उठा। गद्दार ठहर जा, पूर्ण हुए सब पाप तुम्हारे लगते हैं, तो भूल गया रण कौशल में हम बाप तुम्हारे लगते हैं। मच गई खलबली मुगलों में, राणा का शोर उठा। घनघोर समर के अंधकार में जैसे कोई होर उठा। आगे करुणा का सागर है, इस करुणा में थोड़ा रो लो, राणा चेतक के साथ साथ भारत माता की जय बोलो। राणा के प्रबल प्रहारों का न तोड़ दिखाई देता था, न हल्दी घाटी में चेतक का जोर दिखाई देता था। संख्या बल में अकबर का दल राणा के दल से भारी था। सात एक हजारों घाव लगे थे, पर राणा का पहला हमला जारी था। खीर गया श्रृंगालों में नाहर, राणा को संकट बूझ गया, पर एक लिंग का हाथी पुत दो धारी लेकर जूझ गया। इतने में झाला आ पहुँचे, बोले राणा प्रस्थान करो, तुमसे कल को आशाएं है कुछ, उसका भी तो ध्यान करो। राणा बोले रण में झाला, मैं इंच इंच कट सकता हूँ, पर पैच भवानी तुल्या की मैं कभी नहीं हट सकता हूँ। तब एक लिंग का नाम लिया, दे घोर शपथ झाला, बोले दुश्मन का वार लिया, खुद पर होकर लथपथ झाला, बोले इनको मैं धूल चटा दूंगा, देखो तुम कल के मंगल को। झाला ने कसम दिलाई तो राणा चल निकले जंगल को। बढ़ते बढ़ते राणा मग में 21 गज का नाला आया। चेतक का मन था लस्त पस्त, लेकिन जैसे ज्वाला आया, अपनी पूरी ताकत समेत चेतक छलांग लगा बैठा। राणा की रक्षा करने को अंतिम छलांग लगा बैठा। उस नील अश्व ने स्वामी भक्ति का पाठ सभी को सिखा दिया। करवट लेकर बेजान शीश राणा के चरणों में टिका दिया।
फिर लगा अचानक घोटकने, जैसे अपना मुंह खोला हो। चलते चलते जैसे शहीद चेतक ने बस ये बोला हो, मालिक मालिक, मेवाड़ घराने का मैं कर्ज चुका कर जाता हूँ, माथा सहला कर विदा करो, मैं फर्ज निभा कर जाता हूँ। बस एक याचना है स्वामी, बस एक निवेदन है स्वामी, बस एक प्रार्थना है स्वामी, शत्रु का सिद्ध षड्यंत्र न हो, जब तक चेतक की याद रहे मेरे बार मेरा प्रतंत्र न हो। चेतक मेरी बलिदानी कथा हिंदुस्तान भी गाएगा, गाएंगे श्याम नारायण, गाएंगे श्याम नारायण भी, हर नौजवान भी गाएगा। चेतक तेरी सौगंध मुझे, चेतक तेरी सौगंध मुझे, दुश्मन का नाम नहीं होगा। जब तक ये राणा जिंदा है मेवाड़ गुलाम नहीं होगा। राणा का वचन, और एक वचन मेरा भी है जिसकी प्रतिपूर्ति नहीं होगी। चेतक तेरे बगैर राणा की कोई मूर्ति नहीं होगी। अमर अमरेंद्र की विनती है, अमर अमरेंद्र की विनती है, अब तो दोनों बाजू खोलो, राणा चेतक के संग संग भारत माता की जय बोलो।